उत्तर प्रदेश के रामपुर की 38 ब्लॉक विधानसभा से आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष नावेद मियां महासचिव ने दिया। आज आपने ज्ञापन दिया है, किस संबंध में दिया? मेरा नाम नावेद था, आम आदमी पार्टी 38 ब्लॉक विधानसभा अध्यक्ष। राणा शुगर मिल पे काफ़ी समय से जो है जाम लग रहा है, जिसमें लोगों को काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा। और राणा शुगर मिल में जो राख निकलती है वो उड़ रही है, उसके जाली लगवाने के लिए अभी हमने एसडीएम साहब को एक ज्ञापन दिया। अच्छा, इससे क्या नुकसान हो रहा है लोगों को? देखिए, आंखों में जो है राख, जब बाइक पर आदमी निकलता है तो आंखों में राख गिरती है, उससे काफ़ी सारे परेशानी आ रही है आदमी को, वो चिपक जाती है, काफ़ी मुश्किल तमाम निकलती है, लोगों को दवाइयाँ लेना पड़ रही हैं। इसलिए जो है हमने अभी एक एसडीएम साहब को ज्ञापन दिया है। एसडीएम साहब ने हमसे कहा है कि देखिए, मैं आज ही जाम को लेकर देखता हूँ क्या करना है। अच्छा, जाम कितना लंबा लग जाता है? जाम देखिए मंगोली तक लग जाता है, कभी कभी तो शाहबाद और मंगोली की ज़्यादा दूरी नहीं है। यातायात में परेशानी आती है? यातायात में बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है, मरीजों को एम्बुलेंस लेके जाती है तो एम्बुलेंस का भी निकलना मुश्किल हो जाता है। अच्छा, जो अब एसडीएम साहब ने क्या आश्वासन दिया आपको? एसडीएम साहब ने आश्वासन दिया है कि वो जाम को है आज जाकर केपी सिंह है, उनसे बात करूंगा मैं, और जाम जो है ख़त्म कराने की कोशिश पूरी करेंगे। अच्छा, आप इस समस्या से तो संविधान नहीं होता तो आप क्या करोगे? देखिए, हमने एसडीएम साहब को जो ज्ञापन दिया उसमें लिख कर दिया है कि अगर हमारा समस्या का समाधान नहीं होता है तो 7 दिन के बाद में हम धरना प्रदर्शन करेंगे।